इस मालिक ने अपनी बिल्ली के साथ एक मजाक किया। उसने उसे यकीन दिलाया कि उसका फेरेट दोस्त मर गया है। असल में जब भी फेरेट गहरी नींद में सोता था तो चाहे कुछ भी हो जाए वो कभी नहीं जागता था। बिल्ली को पहले तो यकीन नहीं हुआ। तब मालिक ने शरारत से उसे उठाया और कूड़ेदान में रख दिया। जब बिल्ली ने अपने दोस्त को यूं बेहोश पड़ा देखा तो उसका दिल टूट गया। उसे लगा कि उसका सबसे अच्छा दोस्त सच में चला गया है। वो सारा दिन उदास रही, खाना पीना छोड़ दिया और रोते रोते बिस्तर तक भीग गया। लेकिन रात को अचानक फेरेट जाग गया और पानी पीने लगा। बिल्ली ने पहले तो ध्यान नहीं दिया, फिर जब दोबारा देखा तो डर के मारे भाग गई। उसे लगा जैसे कोई भूत है। लेकिन जब उसे एहसास हुआ कि उसे बेवकूफ बनाया गया है तो गुस्से में आकर फेरेट पर झपट पड़ी और मालिक से भी नाराज हो गई। आखिर में बेचारा फेरेट शर्मिंदा था। वो एक छोटी सी कुकी लेकर आया और बिल्ली के सामने रख दी और उसी पल दोनों फिर से सबसे अच्छे दोस्त बन गए।